पेट की अजीब आवाजें आती हैं। 1.5 मीटर लंबी आंत काम करती है। ये सिर्फ भूख नहीं है, असल में अंदर एक क्लीनिंग चल रही है। आपका पेट खुद को साफ करता है। इसे पेरिस्टाल्सिस कहते हैं। जैसे एक वॉशिंग मशीन अंदर घूमती है, सब कुछ बाहर निकालती है। ये खाने के टुकड़े, बैक्टीरिया हटाता है ताकि पेट हमेशा फ्रेश रहे। हाँ, पुरानी सेल्स और म्यूकस भी। यह एक जबरदस्त क्लीन अप है। अगर ये ना हो तो आप बहुत बीमार पड़ोगे। ये सुपर जरूरी फंक्शन है। तो अगली बार अपने पेट की आवाज सुनना। क्या आपको ये पता था